इस चिलचिलाती धूप में जिस तरफ मैं अपनी मंजिल की तरफ जा रहा था, इस बीच रास्ते में मुझे ये करीब 200-300 साल पुराना दरवाज़ा मिल गया। ये शायद कोई बताता है हुलगल कालीन दरवाज़ा है, लेकिन आप मैं तपती गर्मी का आनंद ले रहा हूँ। हेलो गाइस, मैं हूँ आपका दोस्त घुमक्कड़ इंदौरी। एक बार फिर नेचर के करीब उदयनगर की तरफ जाते हुए रास्ते में ये सती दरवाज़ा होलगल कालीन बना हुआ है। ये शानदार, अब खंडेर हो चुका है लेकिन खूबसूरत है ये भाई। ये सती दरवाजे को क्रॉस करते हुए उदयनगर की तरफ बढ़ते हुए